एक बार गौतम बुद्ध एक गांव में ठहरे हुए थे। लोग अपनी परेशानियों को लेकर उनके पास जाते और उनका हल लेकर खुशी खुशी वापस लौट आते। उसी गांव में सड़क के किनारे एक भिखारी बैठा करता था। वह बुद्ध के पास आने जाने वाले लोगों को देखता रहता और आश्चर्य होकर सोचता कि बुद्ध आखिर ऐसा क्या कहते हैं कि लोग अंदर तो बड़ा दुखी होकर जाते हैं और वापस आते समय बहुत खुश दिखाई देते हैं। उस गरीब को लगा क्यों ना वह भी अपनी समस्या बुद्ध के सामने रखे। मन में वह विचार लिए एक दिन बुद्ध के आश्रम में पहुंचा। लोग पंक्ति लगाकर अपनी अपनी समस्याएं बुद्ध को बता रहे थे और बुद्ध मुस्कुराकर सभी समस्याओं का हल कर रहे थे। जब उसकी बारी आई तो उसने सबसे पहले महात्मा को प्रणाम किया और कहा, भगवान, इस गांव में लगभग सभी लोग सुख और समृद्ध हैं, फिर मैं ही क्यों गरीब हूँ। इस पर बुद्ध ने मुस्कुराते हुए कहा, तुम गरीब और निर्धन इसलिए हो क्योंकि तुमने आज तक किसी को कुछ भी नहीं दिया। आश्चर्य होकर गरीब बोला, भगवान, मेरे पास भला दूसरों को देने के लिए क्या है। मैं तो स्वयं का गुजारा बहुत मुश्किल से कर पाता हूँ। लोगों से भीख मांगकर अपना पेट भरता हूँ। मैं भला लोगों को क्या दे सकता हूँ। भगवान बुद्ध कुछ देर तो शांत रहे, फिर बोले, तुम बड़े अज्ञानी हो। औरों के साथ बांटने के लिए ईश्वर ने तुम्हें बहुत कुछ दिया है और तुम्हें खबर ही नहीं है। थोड़ा सोचो तो तुम्हें कैसे पता चलेगा कि ईश्वर ने तुम्हें कितनी सुंदर सुंदर चीजें उपहार में दी हैं जो तुम आसानी से दूसरों को दे सकते हो। सबसे पहले तो मुस्कुराहट दी है जिससे तुम लोगों से आशा का संचार कर सकते हो। मुंह से दो मीठे शब्द बोल सकते हो। दोनों हाथों से लोगों की मदद कर सकते हो। ईश्वर ने जिनको ये तीन चीजें दी हैं वह कभी गरीब और निर्धन हो ही नहीं सकता। निर्धनता का विचार व्यक्ति के मन में होता है या तो एक भ्रम है, इसे निकाल दो। यह सुनकर उस भिखारी का चेहरा खिल उठा। उसने सोचा कि महात्मा तो सत्य ही कह रहे हैं। दुनिया की सारी खूबसूरत चीज़ें तो मेरे पास हैं जिससे मैं लोगों की मदद करके उनको शुद्ध बुद्धि और समृद्धि दे सकता हूँ। धन्यवाद। अगर आपको यह कहानी बहुत अच्छी लगी है और इससे कुछ भी सीखने को मिला है कृपया कमेंट बॉक्स में बताएं और हमें हमेशा दूसरों की मदद करती रहनी चाहिए। इसका विचार अपने मन में लाएं। तो चलिए मिलते हैं अगली कहानी में। धन्यवाद। नमो बुद्धाय। जय हिंद।